शांत मैदान में फूल झूम रहे थे और सूरज पत्तियों पर चमक रहा था। बड़े पेड़ के नीचे चींटियों की लंबी पंक्ति चल रही थी और सिपाही चींटियां छोटी सैनिक टोपी पहने थी। वे सब अपने बिल में अनाज, बीज और छोटे छोटे टुकड़े ले जा रही थी। पंक्ति के आगे रानी चींटी तारा जल रही थी, शांत और समझदार। तभी रानी चींटी बोली, सावधान रहो सिपाहियों, आज जो बीज हम ला रहे हैं वही सर्दियों में हमारा भोजन होगा। सिपाही चींटियां गर्व से सिर हिलाते काम करती रहीं। लेकिन उसी पेड़ के नीचे एक टिड्डा चमकदार वलिन बजा रहा था। उसने मजेदार बड़े बड़े चश्मे पहन रखे थे। तभी टिड्डा चींटियों से बोला, वाह कितना सुहाना दिन है, काम क्यों कर रहे हो? आओ मेरे दोस्तों, नाचते हैं। उसकी धुन पूरे मैदान में फैल गई। छोटी चींटियां रुककर उसे देखने लगी। एक चींटी बोली, कितना अच्छा गाता है, क्या हम सिर्फ 1 मिनट नाच लें? रानी चींटी तारा मुस्कुराते हुए बोली, पहले काम फिर खेल, सर्दी दूर नहीं है मेरे बच्चों। चींटियां फिर से काम में लग गई, जबकि टिड्डा अपने मजेदार चश्मों के साथ घास पर लौटकर हंसता रहा। टिड्डा मजाक उड़ाते हुए फिर से बोला, मूर्ख चींटियां, मैं तो मजे कर रहा हूँ, सर्दी अभी बहुत दूर है। दिन बीते चींटियां दिन रात बिना थके काम करती रही और अपने बिलों में खाना जमा करती रही। हर शाम रानी तारा भंडार की जांच करती थी। एक दिन रानी तारा बोली, बहुत अच्छा काम सिपाहियों, हमारा भंडार बढ़ रहा है, बारिश आएगी और फिर ठंड। उधर टिड्डा अब भी गा नाच रहा था, मजेदार बड़े चश्मे पहनकर वलिन बजाते हुए मस्ती कर रहा था। वो पेड़ की छाया में लेटकर जो मिलता खा लेता और कहता, कल की फिक्र क्यों करूं, आज का दिन ही सुंदर है। कभी कभी वह चींटियों को चिढ़ाता, छोटी छोटी चींटियां सीधी पंक्ति में चलती हो, क्यों नहीं नाचती और मस्ती करती? लेकिन चींटियां बिना कुछ बोले अपना काम करती रही। एक चींटी बोली, वो अपनी गलती खुद सीखेगा। तब रानी चींटी ने छोटी चींटी से कहा, हम दूसरों को सिर्फ समझा सकते हैं, लेकिन जीवन के सबक हर किसी को खुद सीखने होते हैं। एक सुबह आसमान में काले बादल छा गए। धीरे धीरे बारिश की बूंदें गिरने लगी। पहले हल्की, फिर तेज चींटियां जल्दी जल्दी आखिरी दाने अपने बिल में ले जा रही थी। रानी ने सभी चींटियों से कहा, सभी सिपाही अंदर आओ, बाढ़ से पहले रास्ता बंद कर दो। उधर टिड्डा अब भी अपने पत्ते के नीचे बैठा हंस रहा था। अरे ये तो बस थोड़ी सी बारिश है, अभी रुक जाएगी, फिर मैं गाऊंगा, खेलूंगा। लेकिन बारिश रुकी नहीं, कई दिनों तक पानी बरसता रहा। टिड्डे का पत्तों वाला छत टूट गया था और उसका सारा खाना पानी के साथ बह रहा था। दुखी होकर वो गाने की कोशिश करता, पर ठंडी हवा से कांपने लगा। शायद कल कुछ खाना मिल जाए, उसने कांपते हुए कहा। बारिश के बाद सर्दी आ गई। पूरा मैदान सफेद बर्फ से ढक गया। फूल झड़ गए, पेड़ों की डालियां सुनी हो गईं। चींटियां अपने बिल के अंदर सुरक्षित थी। वे अपने छोटे छोटे कमरों में बैठी थी, जहां अनाज भरा हुआ था। कुछ आराम कर रही थी और कुछ पहरे पर थी। तभी रानी चींटी तारा बोली, बहुत अच्छा किया मेरे बच्चों, हमारी मेहनत ने हमें सुरक्षित रखा। बाहर हवा की आवाज सुनाई दे रही थी। उधर टिड्डा अकेला था, एक सूखी लकड़ी के नीचे छिपा हुआ। उसकी वलन टूट चुकी थी। वो भूखा, कमजोर और ठंड से ठिठुर रहा था। टिड्डा कांपते हुए बोला, काश मैंने चींटियों की बात सुनी होती। उस रात चींटियों ने बिल के दरवाजे पर हल्की सी आवाज सुनी, ये देखने के लिए कि बाहर कौन है। एक सिपाही चींटी सतर्कता से आगे बढ़ी। सिपाही चींटी ने घबरा कर कहा, महारानी बाहर कोई है, बहुत बुरा हाल है उसका। रानी तारा बाहर आई। बर्फ में कांपता हुआ टिड्डा वहां खड़ा था। टिड्डे ने कमजोर आवाज में कहा, रानी चींटी मुझे माफ कर दो, मैंने तुम्हारा मजाक उड़ाया था, मैंने कोई खाना नहीं बचाया, मैं कई दिनों से भूखा हूं। रानी ने उसे दया भरी नजरों से देखा। रानी चींटी तारा ने आदेश दिया, उसे अंदर ले आओ, इतनी ठंड में कोई भी कष्ट नहीं झेलेगा। अंदर उन्होंने उसे अनाज और गर्म पानी दिया। टिड्डा हैरानी से बोला, तुम मेरी मदद कर रही हो, जबकि मैंने तुम्हारा मजाक उड़ाया था। चींटी तारा ने मुस्कुराते हुए धीरे से कहा, गलती करने वाले भी दया के पात्र होते हैं। यह सुनकर टिड्डे ने कृतज्ञता से सिर झुका लिया और बोला, धन्यवाद महारानी, आपने मुझे जीवन की असली समझ दी है। आज से मैं मेहनत करूंगा। रानी मुस्कुराई और बोली, तो तुमने सर्दी का सबक सीख लिया। जब मेहनत और खुशी साथ हो
तभी जीवन सुंदर बनता है।